क्या आपने कभी सूरज की आवाज़ सुनी है? नहीं, कोई बात नहीं। आज के इस वीडियो में हम सूरज की रियल आवाज़ सुनेंगे, जिसे नासा ने खुद रिकॉर्ड किया है। तो चलिए सुनते हैं सूरज की असली आवाज़। इससे पहले अगर आप अपने देश और अपने माँ बाप से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय हिंद लिखें। तो दोस्तों, ये है सूरज की असली आवाज़, जिसमें से ओम की आवाज़ आती है। यानी कि जब सूरज से आवाज़ आती है तो इस आवाज़ की ध्वनि में ओम सुनाई देता है। खुद ही सुन लो। है ना दोस्तों, आपको क्या लगता है? अगर आपको भी ये लगता है कि यह ओम की आवाज़ है, देखते हैं कितने लोग अपने देश से प्यार करते हैं। एक बार फिर दोबारा सुनते हैं। तो दोस्तों, यह बहुत ही भयंकर है। अगर सौरमंडल के सभी ग्रहों की आवाज़ आपको सुननी है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दे दिया है। आप वहां जाके सौरमंडल के सभी ग्रहों की आवाज़ सुन सकते हैं, जिसे नासा ने खुद रिकॉर्ड किया था। तो इस वीडियो में अंत तक बनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।